छिंदवाड़ा में देर रात जो तमिलनाडु में एक कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप बनाने वाली कंपनी की रिपोर्ट आई है, जिसके लिए 1 अक्टूबर को लिखा गया था कि उसकी जांच करके रिपोर्ट भेजें तमिलनाडु सरकार को। कल देर रात जो रिपोर्ट आई है उसमें टॉक्सिक सब्सटेंस 48% पाए गए हैं, जो कि एक बड़ा कारण हो सकता है। इसलिए तत्काल तमिलनाडु सरकार को लिखा गया उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने के लिए, और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी ने पूरे मध्य प्रदेश में इसकी सप्लाई को बैन कर दिया है। हमारी विभाग में ऑर्डर जारी कर दिए हैं और इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के लिए और क्या जिम्मेदार हो सकती है घटनाएं कारण, उसके लिए पानी के सैंपल को नीरी भेजा है। वायरल इन्फेक्शन तो नहीं है, इसके लिए नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी को भी सैंपल भेजे गए हैं। अन्य दवाइयों के भी सैंपल भेजे गए हैं, जो शाम तक उसकी भी रिपोर्ट आ जाएगी। तब कुल मिला के ये एक बहुत ही दुखद घटना है, लेकिन इस पर लिप्त जितने भी लोग जिम्मेदार पाए जाएंगे उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। 1 अक्टूबर के बाद जबलपुर के जो इनका स्टॉकिस्ट है वहाँ से एक भी कफ सिरप कहीं जा नहीं पाई, और ये गवर्नमेंट सप्लाई नहीं है, ये प्राइवेट दुकानों में, मेडिकल स्टोर्स में ये दवाई सप्लाई हुई है, और प्राइवेट मेडिकल स्टोर से ही ये दवाई उन बच्चों को दी गई। तो इसलिए अब किसी भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में भी, इसको मेडिकल शॉप में ये दवाई अब नहीं पहुंच पाएगी। देश में बैन कर दिया गया है माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देशानुसार, और जैसे ही जांच रिपोर्ट आई तुरंत कार्रवाई की गई है, और इस तरह से कोई भी दवा जिसका कि विपरीत असर है उसको मध्य प्रदेश में बेचने की अनुमति नहीं मिलेगी। तमिलनाडु की मैन्युफैक्चरिंग थी, तो वो टेस्टिंग रिपोर्ट आने के बाद उसको पूरे मध्य प्रदेश में बैन कर दिया गया है। जो भी उसका स्टॉक था वो सीज कर दिया गया है, और इसमें प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने के इंस्ट्रक्शंस जारी किए गए। ये कि पूरा इंस्पेक्शन करें, जहाँ जहाँ इसका सप्लाई हुआ है हर पेरीफेरी में जाएं, हर शॉप पे जाएं, मेडिकल स्टोर पे जाएं, जहाँ जहाँ इसकी सप्लाई हुई है, और उसकी सैम्पलिंग करें, उसकी जब्ती करें। सर, जो रिपोर्ट आई है उसमें क्या कुछ निकला है? कंटेंट क्या जहरीला था उसमें? जो उसमें मेनली कंटेंट था डाई इथिलीन ग्लाइकोल का। वो 0.1% परमिटेड है, पर वो मोर देन परमिटेड लिमिट था, इसलिए ये कंटेमिनेटेड पाया गया। इसको एडल्ट्रेट होने के कारण संपूर्ण मध्य प्रदेश में बैन कर दिया। दो सिरप है, एक की अभी टेस्टिंग हो रही है, एक हिमाचल की मैन्युफैक्चरिंग है, वहाँ भी टेस्टिंग हो रही है। हम अवेट कर रहे हैं, उसके लिए भी जैसी रिपोर्ट आएगी हम तुरंत एक्शन लेंगे। सर, आपको नहीं लग रहा कि इसमें देरी कुछ हुई है? क्योंकि पहले 6 बच्चों की मौत हुई, फिर 3 बच्चों की भी मौत हो गई अभी। और सैम्पलिंग की कार्यवाही और सैम्पलिंग की जांच चूँकि लेबोरेटरी में ही हो सकती है, तो वो चल रही है। वो उसका एक प्रोटोकॉल है, प्रोसीजर है, वो फॉलो करना पड़ता है। 19 सैंपल उठाए गए थे, 19 में 13 सैंपल हमारे पास हैं जिनकी जांचें चल रही हैं, और सैंपलिंग का एक प्रोटोकॉल है, उसको फॉलो करके ही हम किसी निष्कर्ष पे पहुंच सकते हैं। अभी कितने सैंपल की जांच रिपोर्ट आ गई है सर? 3 की आ गई है, और एक ये तमिलनाडु से जांच रिपोर्ट आ गई है।